बहुत ही खतरनाक खांसी है ये। तो इसलिए जब भी बड़े हों या छोटे हों, जब इस तरह की खांसी आए तो एकदम से नेबुलाइज़र यानी कि स्टीम देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नेबुलाइज़र और स्टीम में अंतर है। स्टीम जो होती है उसे पूरी तरह से अपना चेहरा और अपना हेड यानी कि सिर को कवर करना ज़रूरी होता है, और जो नेबुलाइज़ होता है उसके आगे मास्क लगा हुआ होता है और उसका भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। और इस तरह की खांसी के लिए ये दोनों मेथड बहुत ही बेस्ट हैं।